यार मैंने रेड ब्लू सायरन लगा के एसयूवी को ट्रैफिक का बॉस बना दिया। सीन सेट, कैमरा रेडी और मेन सोच रहा था अब वायरल का भंडार खुल जाएगा। पर ट्रैफिक पुलिस ने तुरंत हमारे पीछे आके ये इलीगल बीकॉन है बोला। मैंने सोचा थोड़ा स्पीड बढ़ा के सबको साइड में निकाल दूंगा, बट भाई रियल कोप्स ने ब्रेक लगा दी। कैमरा बैक का फोन पकड़ा, एसयूवी को टो कर लिया और हमारा रील सिर्फ हैंडकफ क्लोजअप बना। अब सब फॉलोअर्स को कमेंट आया, भाई नेक्स्ट टाइम सायरन को म्यूट कर, वरना सिर्फ जेल की रिंगटोन ही सुननी पड़ेगी। वीडियो मस्त लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करो।